Siddharth and Indian Wikimedia has been a great partner for Centa. We've also been partnering with them on, they're partnering with us on the Act Fest. What they're doing for the television medium and for the digital medium, I think is wonderful. And this type of awards plus the summit plus the panel discussions, ये जरूरत थी और ये हो रहा है और आई थिंक ऑल ऑफ अस इंक्लूडिंग यू पीपल फ्रॉम दी यू नो द न्यूज मीडिया शुड बी सपोर्टिंग दिस एंड आई थिंक वी आर कम हियर इन सपोर्ट एंड आई थिंक ये पहली पहल है और आई थिंक उसके बाद अगले साल इससे भी बड़ा होगा एंड आई एम श्योर I think we are here, yeah, as he said that we are here in the capacity of members from Cinta and also as individual actors. So it's a great endeavor. We just like to congratulate them and success in many more years to come. यही के it is one of the most prestigious awards right now because it has a lot of credibility and it's just really fantastic that this award is taking place and Cinta is, as it is very supportive of IWM Buzz, Indian Wikipedia. Indian Wikipedia. And we look forward to this association for a very long time. There's a very important comment I want to make, which says no comments, because the fact is that the person who's stated this is not our member. We can only talk about our fraternity. We are here to talk about we are actors. हम जो करते हैं हमारी fraternity के लिए करते हैं. पूरी industry हमारे लिए important है. And only I can only talk on behalf of Cinta. And this does not concern us actually in a certain way. And no allegation is proved correct till it is proved correct. So what has changed till now for Cinta? क्या क्या कदम उठाए after Me Too, such a big campaign happening in all over the Bollywood? तो क्या किस तरह का Cinta ने campaign के लिए क्या measures उठाए? थोड़ा सा मुझे लगता है कि Cinta के अलावा मुझे नहीं लगता कि किसी और ने इस बारे में पहल की है और Cinta ने ही इसके बारे में पहल की है और पहल क्या अंत तक भी हम ही जाएंगे इस तक बिकॉज फेस ऑफ द इंडस्ट्री जो है वो एक्टर होता है चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो और जो मी टू कैंपेन वर्ल्ड वाइड है वो भी एक्टरों ने ही छेड़ी थी और यहाँ पे भी Cinta ने ही इस कैंपेन को छेड़ा नहीं है वी आर कंसर्न्ड अबाउट द फैक्ट इज दैट कि वी वॉन्ट हैव अ क्लीन हेल्दी एनवायरमेंट बिकॉज वी आर क्रिएटिव पीपल एंड चाहे वो अयूब हो चाहे मैं हूँ चाहे पायल हो चाहे सुशांत हो जितने हमारे लोग हैं Cinta में जितने हम एक्टर फ्रेटर्निटी है हम सिर्फ एक हेल्दी एनवायरनमेंट चाहते हैं सबके लिए और हमने पहल की है सिर्फ इस मामले में कि भाई एक एनवायरनमेंट क्लेंज होना चाहिए ना तो हम कोर्ट ऑफ लॉ हैं ना हम पुलिस हैं सो वी आर क्रिएटिव पीपल बट यस बिकॉज वी केयर फॉर आवर फ्रेटर्निटी वी विल ऑलवेज स्टैंड बाय देम So I have just been watching Ayub on Family Vacation, which I think is a rocking web series, which I really enjoyed. My new web series called Virgin Women Diaries Season 2 is going to be on from the 14th of February. And I'm also part of a small series called Inside Edge Season 2 with Richa Chadda and Vivek Oberoi. And of course, Payal, I don't know, has really ventured into the web space or not, but I'm sure that she has just done a web series. So we are very excited because the Indian Wikimedia has been a great pioneer in doing the web awards also. So, three of us as beginners in the web space would like to grow with the web space. Thank you. Awards वगैरह से ज़्यादा मेरे ख्याल से जो exchange of ideas है मेरे ख्याल से अब वो ज़्यादा important होते चले जा रहे हैं और award function हाँ मतलब आप किसी ने अच्छा काम किया है तो उसको प्रोत्साहन मिलना चाहिए आप उसको अवार्ड दे तो ज़ाहिर है आगे अच्छा काम करने के लिए आदमी प्रेरित होता है बट व्हाट आई एम रियली इंटरेस्टेड इन इज़ यू नो द एक्सचेंज ऑफ आइडिया दैट हैपेंस थ्रू ऑल दीज प्लेटफॉर्म्स नाउ एंड जितना काम अभी इंडस्ट्री में हो रहा है मेरे ख्याल से बहुत ज़रूरी है कि उस तरीके की चीज़ें होती रहें एक दूसरे के काम के बारे में आप जानें बात करें अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा बेहतर होती है आपकी
सब एक ही इंडस्ट्री के रोज हर कहीं ना कहीं हर एक से मुलाकात होती है, लेकिन हमेशा एक काम के सिलसिले में मुलाकात होती है और हर एक आदमी डेडलाइंस मीट कर रहा है, हर एक आदमी काम कर रहा है, लेकिन एक ऐसा वक्त जरूर चाहिए होता है वेयर यू कैन सिट बैक एंड वॉच योर ओन वर्क, डिस्कस आइडियाज एंड सी वेयर ईच वन इज स्टैंडिंग, क्योंकि ग्रोथ तभी होगी जब हम अपने आप को एनालाइज करें और औरों को भी समझें. तो आई थिंक ये जो इन्होंने समिट की है, दिस इज बीन अ वेरी गुड स्टेप, इट्स द फर्स्ट ईयर एंड आई विश देम लक, वी हैव टू कीप डूइंग इट, इज फॉर अस ऑल ऑफ अस. आइडियाज और कुछ नहीं है तो कम से कम आपको एक तरीके से जो है इन्फॉर्म्ड रखते हैं कि आसपास और क्या चल रहा है, आपकी सोच दूसरों तक पहुंचती है, दूसरों की सोच आप तक पहुंचती है, तो यही जो एक मेरे ख्याल से जो सोच का आदान प्रदान है, तो मतलब नाउ इफ यू लुक एट इट इन अ वेरी वेरी एक्सपेंसिव वे, तो द वर्ल्ड इज़ बिकमिंग अ ग्लोबल विलेज, मेरे ख्याल से एक दूसरों के आइडियाज़ का आदान प्रदान तो बहुत ज़रूरी है. ये एक बहुत ही नया इनिशिएटिव है, बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है जहाँ पे सब तरह के क्रिएटिव है और सब लोग एक पैनल को डिस्कस करने के लिए यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं एंड विच इज़ अ वेरी न्यू थिंग एंड वी ऑल अप्रिशिएट इट. बिल्कुल ये होना चाहिए और आई एम हैप्पी कि ये अब हो रहा है, सो वी ऑल सपोर्ट इट. ओके, आज काफ़ी आप सुंदर लग रहे हैं, थोड़ा सा आपके लुक के बारे में जानना चाहेंगे, बहुत ही थैंक यू सो मच. मैं वैसे तो मैं शूट से आ रही हूँ तो मैंने मुझे कुछ आई एम वेरी टायर्ड बट because I'm here, I'm meeting all my friends and everybody, so I'm so excited. और बस मैं जल्दी जल्दी में जैसे रेडी होके आ सकी मैं आई हूँ. थैंक यू सो मच दैट यू आर लाइकिंग इट. ओके, आपके शो को भी काफ़ी पसंद किया जा रहा है, आपके किरदार को संदीप को, आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम मैं फिर से माइथो कर रही हूँ महादेव के बाद, तो मैं वैसे भी शो को लेके बहुत एक्साइटेड थी क्योंकि आई लव दिस, मुझे माइथो की लैंग्वेज बहुत पसंद है, मुझे हिंदी बहुत पसंद है और मैं खुद से बहुत खुश हुई ये शो करने के लिए और आई एम हैप्पी कि आप सब लोगों को भी ये पसंद आ रहा है, सो थैंक यू सो मच. ओके, आने वाले दिनों में ऑफकोर्स ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है वेब सीरीज़ वगैरह जो अब काफ़ी प्रचलित है, तो बिल्कुल अगर मुझे कुछ अच्छा स्टोरी और अच्छा कैरेक्टर मिलेगा तो मैं ज़रूर प्ले करूँगी. ओके, आपके में अपने फैंस के लिए क्या कहना चाहेंगे आपके शो के लिए? मैंने अभी शो ज्वाइन किया है, मुझे ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, तो मुझे जैसे आप मेरे हर किरदार को प्यार करते हैं इसको भी बहुत प्यार कीजिए और प्लीज़ मेरा शो देखिए. थैंक यू. अवार्ड नहीं, हमने आज वी हैव स्पोकन. आई थिंक मैं कभी ऐसा मैंने किया नहीं है क्योंकि मैं हमेशा से इशबाज में बिजी थी, बट व्हेन आई हैव टाइम ऑफ दिस मैंने एक अच्छे से समिट में पार्टिसिपेट किया. आई थिंक वी वर टॉकिंग अबाउट द न्यू एज रोल मॉडल्स एंड बहुत अच्छा लगा मुझे, बहुत सारी बातें, बहुत सारे डिस्कशंस हुए. आई थिंक कहीं ना कहीं होप लोगों के लिए जो एक्टर बनना चाहते हैं इंस्पायरिंग हो. आई होप सब बातें कर रहे थे हम लोग. आई थिंक बहुत अच्छी अच्छी बातें विकास ने निकाली, डिस्कस किया अबाउट यू नो योर फेम, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सक्सेस एंड फेम. आई थिंक इट वाज ब्यूटिफुली हैंडल, मॉडरेटेड नाइसली. नो, हाउ आर यू? विकास हैंडल द होल थिंग सो नाइसली. बहुत मजा आया, बहुत सारे डिस्कशंस हुए टीवी को लेके जो बहुत जरूरी है, जो लोग देख रहे होंगे वो समझेंगे कि बहुत इंटरेस्टिंग था ये. ऐसी बात है जो टीवी में चेंज होनी चाहिए.
टीवी पे अभी कंटेंट पूरी ऑडियंस सब कुछ देख रही है, मुझे ऐसा लगता है ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। हम बनाते ही सीरियल लोगों को एंटरटेन करने के लिए हैं, एंड आई थिंक जो अभी चल रहा है कंटेंट वो चलना चाहिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है एकदम सुपर है। नॉट रियली अगर आपको अपने काम से प्यार है तो मुझे नहीं लगता कि वो हेक्टिक लगेगा, बट आपको कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा बहुत जाके एक अपनी हॉलीडे ले लेना चाहिए। हाँ, दैट्स इट, थैंक यू वेरी मच। शो सिर्फ मेरे लिए नहीं, आई थिंक एवरी सिंगल खिलाड़ी हैज गिवन सो मच टू दैट शो। वो शो बहुत ही, आई थिंक इट्स वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट शोज देयर इज। इट इज सच अ पेन टू बी एबल टू गो थ्रू एवरीथिंग। जो दिखने में इतना आसान होता है उतना आसान होता नहीं है। खतरो इज बाय फार द मोस्ट फिजिकली डिफिकल्ट थिंग आई हैव एवर डन इन माय लाइफ। ने मैसेज भेज दिया होता है तो क्या होता है उससे, और फिर आपका सीन सही हो नहीं रहा होता है तो फिर वो आप इरिटेट हो जाते हैं। अलाउड है इतना तो अलाउड है। तू नाराज मत हुआ कर, तुझे किसी ने कुछ बोला बोला तो तू बताते, उसको मैं बोल दूंगा सॉरी बोल देगा तेरे को। चलो फिर ठीक है, थैंक यू। सोच के आया था कि मेरे जितने भी सीरियस थे वो जो बोलेंगे मैं सुनूंगा, क्योंकि मुझे ज़्यादा टाइम नहीं हुआ इंडस्ट्री में, तो मैं सुन के सीख रहा था चीज़ें। इनफैक्ट बहुत कुछ सीखने को मिला जो उन्होंने बोला, एंड आई एम सॉरी कि मैं वहाँ पे बैठ के उस चेयर को जस्टिफाई नहीं कर पा रहा था, क्योंकि मुझे भी बोलना था। सो आई एम सो सॉरी फॉर देट, बट मैंने सीखा बहुत कुछ। बात हुई न्यू एज रोल मॉडल की, टेलीविज़न में यंग एज में आप को फेम मिल जाता है, और फेम सक्सेस दोनों आपस में कितने अलग हैं और दोनों का आपस में कितना कनेक्शन है, तो बहुत सारी चीज़ें थी, बहुत डीप क्वेश्चंस थे जो समझने में मुझे शायद दो बार तीन बार मैंने दिमाग में घुमाए क्वेश्चंस, तब समझ में आए थे। बट या कनेक्शंस थे फेम और सक्सेस। यार पहले तो ये कहना चाहूँगा कि जितने लोगों के दिल टूटने वाले हैं, सो सॉरी मैं कुछ कर नहीं पाऊँगा उसमें, और शादी सिर्फ समीर की हो रही है, रणदीप की नहीं, तो खुश हो जाना वो सोच के आप। और हाँ, लोगों को पसंद आ रहा है हमारा शादी का ट्रैक, क्योंकि वो नैना और समीर को देखना चाहते थे शुरू से ही, जब से शो स्टार्ट हुआ है वो हमेशा हर जगह, इनफैक्ट वो रियल लाइफ में भी समीर और नैना की पिक्चर, समीर और नैना साथ में जाएं, साथ में घूमें, साथ में बात करें, सो वो उनको बहुत अच्छा लग रहा है। तो मुझे मिलेगा क्या पहले ये बताओ। नहीं पहले मुझे बताओ क्या मिलेगा, मैंने इतनी मेहनत करी। हाँ अरे वाह, वो तो फिर प्राइसलेस है, इतना प्यार मिल रहा है क्या बोलूँ, मतलब प्यार किसी को बुरा नहीं लगता। पहले चार पांच लोग थे जो प्यार करते थे फैमिली, आज कितने हैं होंगे शायद काउंट भी नहीं कर सकते। सो थैंक यू सो मच यार, आप इतना प्यार करते हो, और मैं हर बार बोलता हूँ कि आई एम सो सॉरी कि मैं आपके एक्सपेक्टेशंस पे खरा नहीं उतर पाता हूँ, जो चीज़ें आपको चाहिए होती हैं छोटी छोटी वो डिमांड पूरी नहीं कर पाता हूँ, बट स्टिल इन 2019 आई ट्राई माई बेस्ट कि मैं आपके सारे डिमांड्स पूरे करूँ, नॉट सारे बट कुछ कुछ। अभी तक तो नहीं यार, कोई हो तो बताना मुझे, डीएम करना प्लीज। कोई भी नहीं, थैंक यू सो मच, थैंक यू। The experience was so really nice and very different like other reality shows. You just have to go forward alone, but in Spitzula you have to take a partner with you, so you have to think about them,
then the priorities are different. So it's a very nice and different show. It's physically challenging, it's mentally challenging. So yeah, I learned a lot from that show. Any upcoming project? I'm just looking for options right now. I'm just web series. I'm pitching for web series and serials and yeah, let's see. I'm not telling you right now anything. Thank you. क्या हो रहा है भाई? Primetime Hero, Mohsin is nominated. And our show is nominated, so yeah, we are looking for the award show. Okay, Sathi mein 10 years poore ho chuke hain ye rishta kya kehlata. Yes. To kitna proud feel karti hai, kitni part, being a part of it, bahut badi baat hai ek show ko. Of course, I think it's the biggest show on television and I'm blessed. I am very happy that I am part of this beautiful show, this beautiful team and yeah, and like I just thank God for, you know, for this opportunity, what he gave me and obviously the entire team, DKP, Rajan sir especially. Yeah, that's it. Yeah, it feels great. Actually, मैंने बिल्कुल तैयारी नहीं की थी, ये last moment वाली तैयारी है. और this outfit is from Kalki Fashions and my friend Shrishti, she's a stylist. और उसने मेरा आज का लुक स्टाइल किया है एंड या मतलब ऐसी कुछ खास तैयारी नहीं की थी बट यू नो थोड़ा अच्छा तो बन गया सो दैट्स व्हाट आई एम रेडी एंड यू आर द एस्ट एक्टर इन टेलीविजन व्हाट यू वांट टू सी रिगार्डिंग मी टू मूवमेंट कंटिन्यू दैट फाइटिंग आप भी इज द आप भी कोई गॉडफादर नहीं था फ्रॉम द सिटी लाइक देहरादून and you are doing here very well how you are A-listed actor how you see the stuff what do you want to say regarding that Me Too that Me Too moment ji ha I just want to say one thing agar galat hua hai to uske liye justice milna chahiye aur I feel very lucky and I'm very blessed that I have never faced any problem like any such kind of an issue never in my life so yeah but I'll say the thing that agar galat hua hai to justice milna chahiye okay shivani aapka show kafi acha chal raha hai fir bhi aap se jana chahenge ki television mein kaun si aisi cheez hai jo aap change karna chahenge main change karna chahungi change ho I don't know yaar, I can't think of anything actually. I'm very happy with what I'm doing and what I see every day and I don't know. I don't think so I would like want to change anything. Maybe I'm not getting anything right now. Yeah. Are you planning to, if you get chance in film or web series, are you interested in working with films? Why not? I think har koi aage badhna chahta hai, har koi धीरे धीरे सीढ़ियाँ चढ़ता है सो वाई नॉट बट राइट नाउ माई कम्प्लीट फोकस एंड एवरी थिंग माई माइंड माई हार्ट माई एवरी थिंग इज फॉर ये रिश्ता एंड इज विद ये रिश्ता सो राइट नाउ इट्स जस्ट ये रिश्ता थैंक यू सो मच
थैंक यू। RWM बज़ ने जो ये इवेंट जो क्रिएट किया है और ये जो प्लेटफॉर्म दिया है जहाँ पर हम लोग हमारे जो आइडियाज़ हैं उन्हें शेयर कर सकते हैं, और क्योंकि टीवी और वेब सब कुछ जुड़ चुके हैं आज के डेट में, और वेब बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बन गया है ना, और मुझे लगता है कि सारे जो टीवी एक्टर हैं कुछ दिनों वेब पे नज़र आने वाले हैं और फिल्म एक्टर्स भी वेब पे आ रहे हैं। सो ये टीवी, वेब और सिनेमा सब कुछ एक दूसरे के साथ जुड़ चुका है, और आज का जो सुमित है इसमें बेसिकली यही कुछ आइडियाज़ शेयर किए जा रहे हैं जहाँ पर कैसे इस चीज़ को और बढ़ाया जाए, और ये आइडिया बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आई विश कि ऐसे ही आगे भी चलता रहे। डिजिटल प्लेटफॉर्म ने टीवी को ओवर पावर तो नहीं कहूँगा, बट वेब ने अपना एक अलग मुकाम बना लिया है, और फ्यूचर यू कैन से या फ्यूचर इज वेब। आने वाले दिनों में डेफिनेटली आप मुझे ज़्यादा वेब पे देखने वाले हैं, क्योंकि वहाँ पर कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिन पे मैं काम कर रहा हूँ, तो होपफुली फॉर मी आल्सो वेब इज प्रायोरिटी नाउ, यू नेवर नो, मे बी। थैंक यू यार, इनका पहला अवार्ड है और उसमें पहली बार हम लोग नॉमिनेट हुए, तो बहुत खुशी की बात है। एंड थैंक यू, आई जस्ट वांट टू थैंक देम यार, थैंक यू कलर्स, बाग इंडिया, IWM, बज इंडियन, विकी मीडिया, रॉक्स, आई थिंक बहुत अमेजिंग आर्टिकल्स होते हैं उनके, उनके सारे लोग से हम मिलते हैं, बहुत टाइम से जुड़े हैं, एंड श्री इज हियर, मनीषा इज हियर, these guys do an amazing job, and inshallah bus award hopefully mil jaye, boliye boliye bataiye party hai, ye to maloom hai, pehle to award hai, so we are very excited and nervous, and you know, mixed feelings hai kafi sari, but we're going to party here, and yeah, after that yeah, we will party, yeah, excited, bahut dhamaal hoga, thank you so much. लुक्स के बारे में ओके, सो जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ मेरे लिए कंफर्ट सबसे पहले आता है, सो दिस लुक इज़ वेरी कंफर्टेबल, आई मीन कंफर्टेबल रॉक हील्स विद दिस ज़ारा कलेक्शन, या एक्चुअली ट्रिप ऑन इट, मैं शो मतलब सेट पे बैठे बैठे बहुत बार ऐसे करती हूँ शूट मेरी शादी हो रही है, बिकॉज दिस इज समथिंग आई कैन शूट मेरी शादी हो रही है शो में, मुझे ऐसा होता है। बहुत अजीब और वियर्ड सी फीलिंग थी, मतलब मुझे पता नहीं जब मेरी रियल में शादी होगी तो मुझे कैसा फील होगा, पर वो काफ़ी वियर्ड था क्योंकि वैसे साड़ी विद पल्लू एंड एवरीथिंग मुझे खुद को देख के लग रहा था वो शर्ट इज दिस मी, क्योंकि मैंने खुद को वैसे कभी नहीं देखा, तो हाँ काफ़ी अजीब ही था, कैन एक्सप्लेन। ओके, सोशल मीडिया में काफ़ी बात होती है आपके बारे में, आपके लुक के बारे में, कैसे देखते हैं,
आई गेस किसी को भी, आप किसी को भी पकड़ के अच्छा रिस्पॉन्स देंगे तो उसको बहुत ही अच्छा लगता होगा. तो मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि मैं एक्चुअली अपने लुक पे या किसी भी चीज़ पे उतना ध्यान देती नहीं हूँ या दे नहीं पाती, बिकॉज द कैरेक्टर आई एम प्लेइंग है ना, उसने मुझे बहुत ज़्यादा सिंपल बना दिया. इन रियल लाइफ ऑल्सो मैं बहुत सिंपल हो गई हूँ इन टर्म्स ऑफ एनी थिंग, उसके बाद भी लोगों को काफ़ी पसंद आती हूँ. सो या इट्स अमेजिंग फील फॉर मी. हमें मोस्ट पॉपुलर शो वीकेंड फिक्शन के लिए अवार्ड मिला है एंड आई एम वेरी हैप्पी. जो भी कुछ हो रहा है आप लोगों की वजह से हो रहा है, तो थैंक यू सो मच गाइज. आप बहुत प्यार देते हैं इसलिए वो सारा प्यार TRPs के रूप में हमारे पास आता है और हम बहुत खुश होते हैं. बेसिकली हर किसी का अपना जॉनर है. जैसे अब हम एक्शन फिल्म देखते हैं तो उसका अपना जॉनर होता है, रोमांटिक फिल्म देखते हैं तो उसका अपना जॉनर होता है, उसी तरीके से वेब का अपना जॉनर है. कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम टेलीविज़न पे नहीं टेलीकास्ट कर सकते ड्यू टू सर्टेन रीजंस, एंड कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम वेब पे दिखा सकते हैं. तो कंपैरेटिवली हम कंपैरिजन नहीं कर सकते दोनों का आपस में. कौन सा कुछ अगर ऐसा है तो गलत है, ऐसा नहीं. ओके नागिन की बात करें तो यू आर द रियल नागराज ऑफ द शो. नहीं नहीं सर, मैं इंसान हूँ शो में भी और असल में भी. लेकिन काफी बात हो रही है कि जो हमें जो जानकारी मिले सूत्रों से कि आप ही नागराज हैं. ये वो वाले सूत्र हैं जो मेरे को नहीं जानकारी देते, ये आप लोगों को पता नहीं कैसे जानकारी. बाकी ये किसी भी सूत्र से मेरे तक जानकारी अभी तक नहीं आई है, अगर आएगी तो मैं जरूर बताऊंगा. पता नहीं सर, मुझे अभी तक ऐसा कुछ पता नहीं चला. सर ये खबर मेरे तक नहीं आई, ये आप तक आई है. अच्छा पता नहीं, मैं सीरियसली मैंने तो पढ़ी भी नहीं इसलिए मैं इसके बारे में नहीं कमेंट कर पा रहा हूँ, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं है. अगर ऐसा कुछ है भी मार्केट में न्यूज़ तो ऐसा कुछ भी नहीं. बहुत ही एक्साइटेड है, फंक्शन इतना कमाल का है, पार्टी भी बहुत कमाल की होगी. मैं वापस जा रहा हूँ फिलहाल शूट करने के लिए, उसके बाद शायद मैं आप लोगों को ज्वाइन करूँगा पार्टी में. थैंक यू सो मच. सितारे जैसे चमक रहे हैं. फुल कंफर्टेबल ड्रेस में हैं ताकि अच्छे से डांस कर सकें. आई थिंक द कंटेंट दैट वी आर मेकिंग ऑलरेडी ऑन टेलीविजन इज ऑलरेडी अमेजिंग, बिकॉज सब लोग सभी जितने शोज हैं इतना अच्छा कर रहे हैं. आई वुड जस्ट से कि या वी कैन ब्रिंग आउट मोर ऑफ यंग जनरेशन इन टू इट. आई थिंक लिटिल मोर ऑफ यंग जनरेशन, यंग शोज जो टीनेजर्स देखें, बिकॉज ऑलरेडी हमारी ऑडियंस बहुत ऑक्यूपाइड है जो अडल्ट है उसमें, एंड ऑलरेडी हम लोग इतना अच्छा बना रहे हैं, सो वी कैन ऑलवेज इम्प्रूव इट एनी टाइम. आई डोंट नो दैट येट, बट या आई वुड से कि इट्स अमेजिंग एक्चुअली. जितने भी मैंने वेब शोज देखे हैं, बी इट ऑल्ट और बी इट नेटफ्लिक्स, इट्स जस्ट अमेजिंग एक्चुअली, एंड इट्स ब्रिंगिंग आउट समथिंग डिफरेंट. एंड आई डोंट नो कि ओवरपावर करेगा या नहीं, बट मैं दोनों को ही बोलूँगी, दोनों को ही रिस्पेक्ट देना चाहूँगी. आई थिंक सेम, क्योंकि नेटफ्लिक्स अमेज़ॉन ये सब अभी आए हैं एंड नो डाउट ये बहुत अच्छा कर रहे हैं और बहुत ही अच्छा इन्होंने अपना एक चैनल बना लिया है जिसे सब लोग बहुत पसंद कर रहे हैं. और जो टेलीविज़न है, टेलीविज़न का जो हम जहाँ पे हम शो करते हैं, नेटफ्लिक्स बहुत से लोग नहीं देख पाते, बट टेलीविज़न एक एक घर जाके एक एक लोग देख पाते हैं. तो हम भी टेलीविज़न में जो कंटेंट दिखाते हैं, जो कल्चर दिखाते हैं अपना, इंडिया का इंडिया दिखाते हैं, जो हमारा कल्चर है, जिस तरीके हम फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम बहुत ही ईजिली लोगों तक स्प्रेड कर पाते हैं, लोगों को बता पाते हैं, एक मैसेज दे पाते हैं. एंड नेटफ्लिक्स अमेज़ॉन ये जो सारी चीज़ें अभी अभी आई हैं, दे आर ऑल्सो बीइंग अमेजिंग. और उसमें जितने भी कंटेंट आते हैं, जितनी भी वेब सीरीज आती हैं, वो देख के भी हमें बहुत बहुत अच्छा लगता है. आई थिंक ये नो डाउट, कंटेंट तो ऐसा नहीं होता कि आज आपने कंटेंट बनाया तो वो बहुत चलेगा. हमें रोज ना कुछ ना कुछ नया करना करते रहना चाहिए. हर जगह ही होती है, क्योंकि न्यू जनरेशन आ रहा है और न्यू जनरेशन में आई थिंक जब मैं 10 साल का था या मैं जब 8 साल का था तो मुझे फ़ोन इतनी नॉलेज नहीं थी.
बट आज मैं देखता हूँ जो 5 साल के बच्चे हैं दे आर यूजिंग आईफोन एंड दे आर वेरी गुड इन दैट सो आई थिंक न्यू जनरेशन है दे आर मोर एक्टिव लाइक अस थैंक यू आई थिंक बिकॉज हम लोगों ने ऑलरेडी एक शो इससे पहले भी किया था चंद्र नंदिनी साथ में सो हमारा हैशटैग बहुत पॉपुलर हो गया था बिंदुमती एंड राइट नाउ इट्स अलास्मी अलास्मी सो आई थिंक हां सिडनी आल्सो सिडनी आल्सो सो एवरीबॉडी इज लाइकिंग इट एंड दैट इज अ गुड थिंग या थैंक यू सो मच एवरीवन I think I love you guys because I think you guys have made the most of the buzz of Ace of Space. I kept seeing a lot of news, so yeah. Okay, also Vikas ki andar hai already. I'm gonna be there. Very much excited. I made him every day. House guest. Yeah. How are you doing, house guest? How are you doing, housemates? Okay, actually, look ke bare mein jana chahiye. Let's start from the IMTM. So, as you can see, my outfit, it's a kind of Indo-Western and a tube neck with my diamond purse. Yeah, now over to Chetna. Okay, so I'm just... क्योंकि आई एम कमिंग फ्रॉम द ऑल द वे शूट सो पहले तो सोच रही थी आप पाऊंगी कि नहीं बट लकीली आई एम हियर सो दैट्स व्हाट एंड विश देम अ बेस्ट ऑफ लक एक्चुअली आई एम लुकिंग फॉर माय फ्रेंड्स जो आने वाले हैं सो डेफिनेटली बहुत दिनों बाद आई एम हियर एंड आई एम गोइंग टू मीट माय फ्रेंड्स सो आई एम रियली एक्साइटेड नथिंग बिकॉज मैंने जैसे बोला कि मैं शूट से आ रही हूँ तो मुझे ज़्यादा टाइम नहीं मिला था सो मैंने ब्लैक एक वन पीस मिला जब आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो इट्स बेस्ट थिंग कि आप कुछ ब्लैक पहन लो बस वही हो जाता है सो दैट्स व्हाई आई एम वेयरिंग वेरी सिंपल थिंग थैंक यू एंड विश यू आर वेरी हैप्पी न्यू ईयर ऑल बाय जी एक्चुअली काफ़ी कुछ डिस्कशन हुआ और अच्छा लगा जब सेम फील्ड के लोग हम एक दूसरे से मिले और एक दूसरे के बारे में जानने की कोशिश की एंड थ्रू दैट वी वांट टू रीच आउट टू द ऑडियंस वी वांट टू रीच आउट टू द पीपल हु लुक अप टू अस एंड इट वाज अ नाइस फेयर डिस्कशन वेयर वी आर शेयरिंग आर स्टोरीज आर पर्सनल लाइव्स आर स्ट्रगल्स सो दैट आप लोगों को अपनी जर्नी तय करने में आसानी हो So it was really nice to for IWM Buzz to come and take this initiative and set up a platform for this and to bring us people like us together so that we can reach out to more audience more and more people so I think it's a good initiative so I thank them and I congratulate them कितना टीवी बदला है फ्रॉम तो टीवी का बदला है एक्चुअली ऐसा नहीं है इट इज जस्ट दैट कहीं ना कहीं हम प्रेशराइज्ड हो जाते हैं कहीं ना कहीं ऑडियंस की डिमांड होती है या कुछ बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट आते हैं चैनल पे टीवी पे लेकिन चलते नहीं बिकॉज एक सर्टन सेक्शन ऑफ सोसाइटी देखती है वो शो और एक मास मास
ऑडियंस नहीं देख पाती, नहीं समझ पाती उस शो को, बिकॉज उसका पेस बहुत फास्ट होता है, बिकॉज उसका नरेशन बहुत फास्ट होता है. सो कहीं ना कहीं अच्छे अच्छे शोज भी आए हैं जो अनफॉर्चुनेटली नहीं चले हैं. तो दैट्स वाई पीपल आर फाइंडिंग इट ईजियर टू रीच आउट टू द वेब प्लेटफॉर्म सो दैट पीपल कैन कम ऑन द टेक्नोलॉजी, कम ऑन मोबाइल फोन्स एंड वॉच इट. टी वी फॉर दैट मैटर हैज चेंज्ड ड्रास्टिकली बिकॉज generation has changed, because new technologies have come, new gadgets have come in our hands, smartphones, iPads, and there are several other web series, web channels that is available right now. So people have found out options now, and it's getting really difficult for TV to survive. So it's good to make new content, good content on TV, so that people actually come and watch TV. जी टू बी ऑनेस्ट बहुत डिफिकल्ट था व्हेन वी स्टार्टेड ऑफ कसौटी, बिकॉज बहुत लोगों के एक्सपेक्टेशंस थे, बिकॉज इट्स कसौटी जिंदगी के, एंड एक सॉर्ट ऑफ बेंचमार्क सेट किया था, तो हमसे भी उतने एक्सपेक्टेशंस थे लोगों से. सो आई जस्ट मेड श्योर आई गिव माई 100%. पीपल गेव द 100%. पीपल वर्क रियली हार्ड. डेज एंड नाइट्स हमने एक साथ किए, और टुडे वी फील रियली नाइस एंड सेटिस्फाइड दैट अ सर्टन ऑडियंस, अ गुड चंक ऑफ ऑडियंस वॉचेज द शो एंड दे अप्रिशिएट आवर वर्क. They like our content and they have been following us. So I feel, or also surprisingly, mere liye personally, a lot of people have walked up to me and said, we like this Anurag better. So I feel that was an achievement for me as an actor, because breaking that image of the previous show and making a new identity of yourself was a new achievement for me. So I feel blessed, and I feel obliged that people have given overwhelming response to our shows. Thank you. Which section? Some section. Be precise. I'm asking you questions. Some media. ऐसे पूछो. जी एक्चुअली देर इज सर्टन सॉर्ट ऑफ मिसअंडरस्टैंडिंग दैट हैपेंड बिटवीन पीपल ओवर हियर, दैट सर्टन सेक्शन दैट इज नॉट फेवरेबल. सो आई फील आई वर्क, आई हैव अ वर्क प्लेस, एंड देर वर क्वाइट ऑफ डिस्टर्बेंसेज दैट वॉज हैपनिंग ऑन द सेट, सो विच वॉज डिस्ट्रैक्टिंग मी अलॉट ड्यूरिंग माई वर्क. किसी भी इंसान को पसंद नहीं आएगा अगर आप उसके काम के अंदर इंटरफियर करके उसको डिस्ट्रैक्ट करें. आई मीन ऑफकोर्स इट्स मीडिया एंड आई रिस्पेक्ट एवरीवन, एंड वी गिव इंटरव्यूज, आई लव टू गिव इंटरव्यूज, आई लव टू इंटरेक्ट विद पीपल, आई लव टू आंसर क्वेश्चंस, आई लव टू इंटरेक्ट विद फैंस, बट व्हेन इट कम्स टू वर्क यू हैव सर्टन इमोशंस, यू हैव सर्टन, यू टेक योर वर्क वेरी सीरियसली, एंड आई टेक माई वर्क वेरी सीरियसली. आई एम अ वेरी पैशनेट आर्टिस्ट, सो आई काइंड ऑफ इमेजिन माई वर्ल्ड इन द कैरेक्टर एंड आई बी इन टू दैट कैरेक्टर. And while that is happening, there are certain sort of distractions which I'm not able to adjust, because then I have to cut the scenes, then I have to tell them, I have to inform them. So over the period, when this keeps on happening, repeating every day, there has to be a point where you have to go out, reach out to them and tell them, okay, listen, this is a big distraction. I think we should kind of communicate after the shot, because then I cannot give my shot, then what's the point? We should just give interviews, not work. But we are there for work on the set, and we respect our set. So we want to treat our workplace as a home, and we want to be very focused on our work. So yeah, that is the thing. Thank you so much. I think black is a dress which I always fall back on. I think kabhi black agar aap pehne ho to you can never go wrong, kind of thing. And I think the occasion is also such that it should not be too much and it should not be too less either. So black gives you that power-packed, you know, appearance. Yeah. Okay. So kind of what you expect?
आई थिंक ये बहुत ही अच्छा एक बेस एक प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया है विच इज़ टेलीविजन एंड डिजिटल प्लेटफॉर्म अवार्ड्स. आई थिंक एज यू ऑल नो दैट द डिजिटल प्लेटफॉर्म इज़ नाउ यू नो इंक्रीजिंग इट्स यू नो टेंटिकल्स आई कैन से एन अप्रोच विच इज़ स्प्रेडिंग यू नो रियली फास्ट. एंड इतने सारे प्लेटफॉर्म्स हैं अब एंड टेलीविजन इज़ ऑल्सो बीन अ वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग मीडियम. And today, even this digital platform is a very, very strong medium because it reaches out, according to me, even more than what probably television does. So it's on everyone's phones. It's kind of just about everywhere. So I think it's a very strong medium, and also for filmmakers to experiment, to make the kind of films that they want to. And now the awards have come, so it's interesting. It's very, very interesting. देखिए टी वी ऐसा मीडियम था, ऐसा माध्यम था जहाँ लिटरली स्टार्स और एक्टर्स लिटरली आपके घर में, आपके लिविंग रूम में लिटरली पधारते थे. इट वॉज लिटरली दैट काइंड ऑफ अ फीलिंग. पहले उसका वो नयापन था. नाउ सिंस दैट इज ऑलरेडी देयर एज टेलीविजन बींग यू नो एन एस्टैब्लिश्ड प्लेटफॉर्म वेयर बिसाइड्स शोज देयर इज रियलिटी शोज, देयर आर सोप्स, देयर इज ड्रामा, देयर इज एवरीथिंग दैट टेलीविजन कैन ऑफर यू राइट इन योर लिविंग रूम्स. तो जहाँ कहीं कहीं गाँव में जहाँ एक सिनेमा हॉल नहीं होता था लेकिन टेलीविजन की अप्रोच बिल्कुल थी, यू नो. सो एक इट्स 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 आई थिंक टेरिफिक मीडियम. And now, like I said, there's digital as well. So digital and television together is a little competitive stage. Lekin I'm sure both of them, there will be a fusion between both of them, and both of them equally will be successful. पहले हम लोग सुनते थे पहले कि अरे अभी वीडियो आ गया है, अभी वीडियो की वजह से सिनेमा हॉल में कोई नहीं जाएगा. फिर टेलीविजन आ गया है, टेलीविजन की वजह से कोई सिनेमा हॉल में नहीं जाएगा. फिर ये हो गया कि टेलीविजन के बाद अब डिजिटल हो गया, अब सिनेमा हॉल में कोई नहीं जाएगा. सो दैट इज ऑलवेज देयर, बट आई थिंक एवरीथिंग वर्क्स टुगेदर. सब चले गए स्टेज पे, मैं खड़े होकर जवाब ही दे रही हूँ, मेरे को भी जाने दो यार. ऑन एयर की बारी कब है? मैं ही खाली भाई से लास्ट क्वेश्चन. Also, we would like to बॉलीवुड है, बॉलीवुड में बहुत कुछ चल रहा है, जैसे अभी अभी फिलहाल में राजकुमार हिरानी जी पर एलिगेशन लगे हैं, उसको उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? सी जैसे आपको शायद मालूम होगा दैट आई एम ऑन दी सिंटा एडवाइजरी कमिटी. तो फिलहाल इसके बारे में एज ऑन अ पब्लिक प्लेटफॉर्म आई कैन नॉट से एनी थिंग, क्योंकि ये केस अभी ही सामने आया है सबके. हमारी एक्चुअली हाल ही में बहुत जल्द मीटिंग्स हैं इन सब केसेस को परखने के लिए. एक्शन ऑलरेडी लिया गया है अगेंस्ट द पास्ट केसेस. वी विल सी व्हाट द थिंग इज़. और हम सबको यही बोलते हैं कि सिंटा एज अ बॉडी, एज एन एक्टर्स बॉडी और एज अ गिल्ड विल सपोर्ट विमेन ऑब्वियसली, बट हियर इवन द डायरेक्टर्स गिल्ड हैज़ टू कम अहेड बिकॉज दिस इज़ ओनली एन एक्टर्स गिल्ड. बट एज अ वुमन आई थिंक इट इज़ वेरी वेरी नेसेसरी फॉर अस टू सपोर्ट दीज वुमेन हु डू स्टैंड अप एंड आर वॉइसिंग देयर कंसर्न्स एंड देयर प्रॉब्लम्स. बट अगेन द मिसयूज of a strong empowerment movement like this should not happen. So we should be very clear which stories are true, which stories are propaganda, which stories are being spread. So we should be very, very clear first before we spoil anyone's name or anyone's reputation. Yeah? Thank you so much, everybody. Especially, I would like to say that I'm really thankful that I was as a youth speaker called here. And my journey has been until now, to recall it, I got a chance to recall it. क्योंकि मैं भूल गया था कि मैं एक बार जब आप पहुंच जाते हो किसी स्टेज पे, आप भूल जाते हो कि आप किस चीज़ से गुजरे और यहाँ पे आए हो. तो मुझे वो रिकॉल करने का मौका दिया एंड आई एम रियली थैंकफुल टू दीज गाइज. एंड बहुत अच्छा इनिशिएटिव है एंड ऐसी तरक्की करते रहिए आगे और बढ़ते रहिए. टेलीविज़न में मैं जो चेंज करना चाहूँगा वो है थोड़े यूथ ओरिएंटेड शोज़ बनाइए, क्योंकि यूथ ओरिएंटेड शोज़ की बहुत ज़्यादा कमी हो चुकी है. स्प्लिट्सविला, एमटीवी, ये सारा यूथ है, लेकिन एक प्रॉपर यूथ शो जैसे हॉलीवुड बाहर दिखाते हैं, यहाँ की जो ऑडियंस है वो भी वो देखने लग गई हैं. अगर आप खुद की कंट्री के लिए नहीं बनाएंगे तो लोग
कैसे देखेंगे, टीआरपीस कैसे आएंगी. तो मैं चाहूँगा कि प्लीज़ आप लोग यूथ ओरिएंटेड शोज़ बनाइए और मुझे काम दीजिए उन शोज़ में, क्योंकि मुझसे अच्छा यूथ लीड आपको मिलने वाला है. नहीं तो मैं चाहूँगा कि टीवी में आप लोग यूथ के शोज़ ज़्यादा बढ़ाइए. जी डेफिनेटली वेब सीरीज़ में आपके पास खुली छूट होती है, आप कैसे भी शूट कर सकते हैं. आप टीवी में एक सर्टेन लिमिट होती है कि आप उसको क्रॉस नहीं कर सकते, कुछ चीज़ें होती है जो आप दिखा नहीं सकते. लेकिन यूथ जैसा है आज का, लोग चाहते हैं डिफरेंट चीज़ें देखना जो वो बाहर देख पाते हैं. एंड इंडिया में जो वेब सीरीज़ बन रही है, डेफिनेटली इट्स ओवर पावरिंग द टेलीविजन एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. एंड आई थिंक कि वो होता रहेगा जब तक टेलीविजन ग्रो नहीं करेगा. तो आई थिंक टेलीविजन शुड रियली कम अप विद नाइस शोज और कुछ लिमिटेशंस कम करनी चाहिए. एंड क्योंकि लोग बढ़ रहे हैं आगे एंड सबकी सोच भी अच्छी हो रही है, बढ़ रही है. तो आई थिंक दे शुड रियली चेंज देयर थिंकिंग एंड वेब सीरीज नहीं तो ओवर पावर कर देगा. सृष्टि क्या? सृष्टि के मैंने सारे इंटरव्यूज़ में कहा है कि सृष्टि बहुत सेंसिबल लड़की हैं, बहुत स्मार्ट लड़की हैं. उनको उनके डिसीजंस खुद लेने आते हैं. एंड उनका ब्रेकअप सब लोग मुझ पे थोप रहे हैं, मेरी वजह से. किसी का इतने साल पुराना रिलेशनशिप मैं एक दो महीने में कैसे तोड़ सकता हूँ, मुझे समझा दो. और अब मैं जानता हूँ मैं अच्छा दिखता हूँ, लेकिन कोई भी लड़की सिर्फ लुक्स से तो नहीं अपने चार साल पुराने रिलेशनशिप को तोड़ देगी. तो आई थिंक कि शी इज़ अ वेरी सेंसिबल गर्ल. उन्होंने अपना डिसीजन कुछ सोच समझ के लिया होगा. एंड ऑब्वियसली डिफरेंसेस नहीं इनडिफरेंसेस होंगे उनकी लाइफ में, एंड जिसकी वजह से उनका ब्रेकअप हुआ. तो इससे मेरा कुछ लेना देना है नहीं. या बिग बॉस से आने के बाद मुझे काफ़ी अच्छे फीडबैक्स मिल रहे हैं. एंड थोड़े से गंदे भी थे, लेकिन अब मुझे नहीं लगता लोग वैसा सेम सोचते हैं. मुझे अभी फरा मैम मिली यहाँ पे और वो मुझे मिलने आई और उन्होंने मुझे कहा कि कितना परेशान किया तुमने उन सबको घर में यार, बेचारों को. मैंने कहा वो बेचारे थोड़ी थे यार, बेचारा मैं था जो परेशान हो रहा था वहाँ पे. तो आई थिंक रिव्यूज़ पॉजिटिव ही आए हैं. या थैंक यू सो मच. थैंक यू. मैं पार्टी के लिए, मैं अवार्ड के लिए आई थी. सो आई एम वेरी डिलाइटेड टू टेल यू दैट आई हैव पिक्ड अप 3 अवार्ड्स टुनाइट, वन ऑन बिहाफ ऑफ कुमकुम भाग्य एंड वन ऑन बिहाफ ऑफ कोर्स माई सेल्फ फॉर बीइंग द फेवरेट प्राइम टाइम हीरोइन ऑफ द ईयर एंड वन ऑन बिहाफ ऑफ धीरज धूपर फॉर बीइंग द फेवरेट प्राइम टाइम हीरो. यस हाँ हाँ बिल्कुल, शो को बहुत पसंद किया जा रहा है. दिस नो डाउट अबाउट इट. टीआरपीज आर शोइंग दैट एंड इट्स शोन दैट द एंटायर ईयर. और आई कैन बी मोर थैंकफुल. आई थिंक इट्स द बिगेस्ट शो ऑफ माई करियर. And although all the shows have been very close to my heart, but TRP wise is definitely the biggest show. And just I'm very thankful. Meri party ki condition hoti hai that I should have my gang with me, which is not here tonight. Dheera is not here. Kundali se there's no one here. Kumkum se there's no one here. And so I think I will still probably go in, shake a leg and go home. Okay, I'll look at you. Mera look to dekha hi nahi. Bahut achhi lag rahi hai. Ye baat kya hai? So since bling is so much around us these days, I thought I should pick up this dress, especially today when I've been shooting 12 hours and I was a little tired. I thought I'll wear something golden blingy. Oh, you can't hear it? Acha. So I'll repeat. So since bling is in and there's so much bling around us, I thought I should also try my hands on it. एंड ब्लिंग में क्या होता है ना, तुम चाहे थके हुए हो और 12 घंटे काम करके आए हो, कुछ ब्लिंगी सा ऐसे चमकीला से पहनो, यू स्टिल लुक वेरी वेरी अट्रैक्टिव.
So that's what I did tonight. ओह राली क्या बात करो मुझे लगा पर्सनली श्रद्धा इज ऑसम या मुझे ऐसा लगता है कि इसका सारा का सारा क्रेडिट जो है वो किसी एक इंसान के हाथ में नहीं है पूरी टीम में डिवाइड होता है जो शो बना रहे हैं इन फ्रंट ऑफ द कैमरा बिहाइंड द कैमरा हु आर इन द ऑफिसेज राइटिंग द स्क्रिप्ट प्लानिंग द स्क्रीन प्ले एवरीथिंग सबके सबको क्रेडिट जाता है कि शो अच्छा कर रहा है और एंड ऑल्सो द ऑडियंस हु आर लाइकिंग द शो सो मच सो hey! Friends, you know, then they call your name out in between. बड़े मेरे पीछे पड़ गए तुम नहीं तो बोलो नाम नहीं बताया लेकिन कई सारी महिला आके बोल रहे हैं इस तरह के इस माहौल को लेकर लेकिन उनको गलत कहा जा रहा है ये पब्लिक अगर चाहते हैं इस तरह का I'm still happy. I would still say ki you please come up and say things. Baad mein the team who has to find out whether you're right or not will do their job. But you say what you have to say because we are all given freedom of speech and we should bring such things to light. Aur me too ke baad I have personally experienced a big change in the way people behave around you and I'm super duper loving it. Okay, ma'am, aapne nahi bataya. आपने नहीं बताया कि जिसने आपके साथ मिसबिहेव किया आप नाम बता दीजिए आप नाम बता दीजिए आपको बताना ही होगा प्लीज आज तो थोड़ा सा बता नाम बता दीजिए एक्सपोज दैट गाइस यू नो नाम बताना या किसी को स्पॉटलाइट में लाना उसका पर्पस क्या होता है कि ये चीज़ जो है इन करेक्ट हो जाए राइट और वो मैं करेक्ट होते देख रही हूँ सो आई डोंट रियली नीड टू स्टैंड इन बिटवीन मुझे वुमेन एम्पावरमेंट के लिए पहचाना जाता है इसके बाद बैंड स्टैंड में मेरा स्टैचू बनने वाला है तुम्हारा नाम क्या है आई एम द मॉडरेटर यस आई एम और वो भी यंग गन्स अचीवर्स को लेकर था बिकॉज आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप समझें कि कोई इंसान अगर किसी भी फील्ड में कुछ अच्छा करता है तो वो क्यों करता है और क्या उनके दिमाग में चलता है क्या उनकी लाइफ में चलता है और क्या आपको उससे मिल सकता है सीखने को आई रियली फील दैट गलतियाँ खुद नहीं करनी चाहिए दूसरों से कि देख कर सीख लेनी चाहिए And somehow I remembered one of the sessions I had long time back. I think I had attended Mami. Or Mami mein na, there was a master class with Jane Campion. Jane Campion is an Oscar winning filmmaker. Aur wo jo ek session maine attend kiya tha aur suna tha, that gave me so much more of knowledge and courage in my life than a lot of other things did. So I feel it's always nice to see people, achievers, and kind of learn from their life and it kind of inspires you. I think if it had more system to it, if in television there could be a little bit more of guidance with people, of understanding, जिस तरीके से film stars के careers संभाले जाते हैं समझे जाते हैं क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए आई थिंक वो टेलीविजन में नहीं होता है So you might have some brilliant, talented person who might not get their due. And it's not just about people who are on the camera, behind the camera as well, for some 10-12 years of their life. And it takes a long, long time to be able to get that right. So I think that's what I feel. It should be more systemized. Okay, because Shinta, how did you get your experience?
वेल टॉपिक विथ अ न्यू एज रोल मॉडल्स जो आई थिंक हमें बुलाया गया था इसलिए क्योंकि आई थिंक इन्हें लगता है कि हम न्यू एज रोल मॉडल्स हैं एंड वी काइंड ऑफ इंस्पायर पीपल. तो इम्पॉर्टेंट ये था कि हम कुछ बोलें, अपने अपने जो व्यूज़ हैं वो एक्सप्रेस करें. तो वही किया. टाइम कम था और 6 लोग थे, विकास मॉडरेट कर रहा था. तो बट आई स्पोक माई हार्ट आउट. जो मुझे बोलना था, जो मैं थोड़े से टाइम में बोल सकता था, मैंने वो बोला. और आई जस्ट फील अगर कहीं ना कहीं कोई इन्फ्लुएंस हो सके किसी सिटी में, किसी कंट्री में, सो आई थिंक माई जॉब इज़ डन. ओके, टेलीविजन में क्या चीज़ें चेंज होनी चाहिए? एक तो आई थिंक वर्किंग एनवायरनमेंट, वर्किंग टाइमिंग्स. बिकॉज होता क्या है, हम एज एन एक्टर हम लोग काम करते हैं 12 घंटे. इफ़ आई टॉक अबाउट टेक्नीशियंस, इवन यू गाइज, आप लोग रादर काम करते होगे 16 घंटे 18 घंटे. कभी कभार हम लोग भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है. बट व्हाट आई एम सेइंग इज़, अगर हमारा शूट 10 बजे स्टार्ट हो रहा है, जो टेक्नीशियंस हैं वो आ जाते हैं 8 बजे. आप अगर उनका पूरा टाइम देखेंगे, और हम लोग जब जाते हैं रात को, आप 2 घंटे और रुकते हैं. सो इन अ वे आप 2 घंटे पहले, 2 घंटे बाद, प्लस लोग कहाँ कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ कहाँ जाना है. सो दे हैव लिटिल टाइम लेफ्ट फॉर देयर फैमिली. आई थिंक फैमिली को टाइम नहीं मिल पाता आप लोगों के. तो वो मुझे कहीं ना कहीं क्लिक होता है, मुझे बुरा लगता है. बट आई एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम मैं इतना बड़ा हुआ नहीं हूँ कि मैं हाँ, जब प्रोड्यूसर बन जाऊँगा तो ज़रूर कुछ करूँगा ऐसा. वेल आई थिंक हाँ, थोड़ा सा ओवर पावर कर रहा है. बट टेलीविजन ऐसी चीज़ है जो आई थिंक कभी कभी जाने वाला नहीं है. टेलीविजन एक ऐसी चीज़ है जो हर शख्स, मतलब देखो वेब सीरीज़ यूथ से रिलेटेड है, बट एक कोई प्रॉब्ली मैं ये कहूँगा कि थोड़ा इफ नॉट डेली मेट्रो सिटीज़ नहीं, अगर आप अर्बन उसमें जाएंगे थोड़ा, तो आप देखेंगे कि सब लोग कोई ना कोई चैनल देख रहे हैं, कोई ना कोई शो देख रहे हैं. सो वेब सीरीज़ यूथ के लिए अच्छा है, एंड यू नो यू गेट इंडिपेंडेंस, और आपके जो वर्किंग स्टाइल है वो उस चीज़ को आप एक्सप्रेस कर सकते हैं वेब सीरीज़ के थ्रू. तो या आई थिंक इसीलिए वो थोड़ा आगे बढ़ रहा है, अदरवाइज टी वी शोज. थैंक यू. बहुत स्टंट कर रहा हूँ. कैसा कर रहा हूँ? अच्छा कर रहा हूँ. हाँ, खतरों के खिलाड़ी अच्छा चल रहा है अभी तक. आई थिंक 4 एपिसोड्स हो चुके हैं. और मैं जब अभी सोचता हूँ ना कि यार ये चीज़ मैंने कैसी की होगी, मतलब मुझे खुद गूज बम्स आ जाते हैं कि यार इतने सारे डिफिकल्ट स्टंट्स थे और कैसे हो गया, बस हो गया. यार अभी तो बने नहीं है कुछ फिलहाल, बट जब बनेंगे ना तो फिर बेयर बॉडी पिक्चर्स डालेंगे अच्छे से. तब आप प्लीज़ लाइक करिएगा उससे और कमेंट करिएगा कि हाँ अब बन गए भाई आपके. हाँ, फिल्म जब मिलेगी उसके बाद फिर ऐसा और ट्रांसफॉर्मेशन फेज आएगा ना, फिर आप कहोगे वाह भाई क्या काम किया. Thank you.